हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो अभी हो रहा है 9:30। ये जो बिस्तर पड़ रहा है ये इसको समेटना है, तय करना है, झाड़ना है। और मैं अभी गेहूँ धो के आई हूँ तो इसलिए मुझे लेट हो गया। अब तक तो मेरा ये काम हो जाता, लेकिन और अभी मैं छत पे आई हूँ और ये बोरी भी लाई थी मैं इस जब ये सूख जाएगा तब इसमें ये भरना है गेहूँ। और जब मैं अभी छत पे आई थी तो यहाँ कबूतर बैठे हुए थे और मेरे सारे गेहूं खा रहे हैं। ये देखिए डब्बे डब्बे से आपको दिख रहे होंगे, ये देखिए। मुझे देखते साथ ही उड़ भी गए। अब मैं जा रही हूँ नहाने। दोस्तों अभी मैं आपको एक चीज दिखाती हूँ। मेरी बहन कर रही है पूजा की तैयारी और इसमें मिट्ठू बड़े ध्यान से देख रहा है कि ये कर क्या रही है। हालांकि इसका ये रोज का काम है, चाय वाय पी के। और देखो कहाँ है और इसको देख रहा बार बार। क्या देख रहे हो मिट्ठू? क्या देख रहे हो? हैं? देखो ये कितने ध्यान से देख रहा है। और और इसको क्या है, उड़ के जाना है इसके पास। और चाय फेंक दी इसने, चाय ऐसे खिसका दी इसने। आना है क्या बाहर? हैं? आना है क्या? अभी खोलूंगी, रुक के, ठीक है? तो कैसे देख रहा है। मैं यहाँ आटा सान रही हूँ ना, ये देखो। और ये कैसे देख रहा है। आटा खाओगे? और नहीं दूँ तो आटा है? मिट्टू आटा नहीं दूँ तो पहले आटा सान लूं, उसके बाद खाना, ठीक है? भागेगा, देख, पहले उधर भागेगा, बाद में आएगा, फिर दे दे दे, दे। देखो ये मंदिर मिट्ठू ने अपनी खुफिया जगह बना ली है। मिट्ठू जब से मंदिर आया, जब से तू मंदिर के नीचे भागता है। देखो दोस्तों, इसको फर्स्ट ठंडा लग रहा था ना तो ये कपड़े पे आके बैठ गया और यूं कह रहा है कि मेरे पे हाथ फिरा दे। है मिट्ठू, तुम पे हाथ फिरा दे? हाथ फिरा दे ऐसे करके? है मिट्टू? मिट्टू धूप तो निकली नहीं, नहीं तो तुमको नहाने के लिए पानी देते। वापस जाओ, वापस जाओ। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? बच्ची को जरूरी काम से जाना पड़ा। ये क्या करने आया? चलो सर, ये क्या करने आया है? जाओ उधर जा। मिट्ठू देखो कैसे घुसने के कर रहा है, देखो। तो दोस्तों, धूप आज इतनी अच्छी नहीं है और मैं आज अपने मिट्ठू को भी छत पे लेके नहीं आई क्योंकि गेहूं फैला रखे हैं, इस वजह से। तो छत पे इतनी जगह नहीं है तो इसलिए मैं उसको लेके नहीं आई। और धूप भी इतनी खास नहीं निकली है, बादल आ रहे हैं जा रहे हैं। तो मैं अखरोट तोड़ रही हूँ और ये मिट्टू यहाँ पे आके बैठ गए ठंड की वजह से। वो तो मुझे पता। फिर आज पिला दूँ। ये देखो मिट्टू, हाँ तो तुमने अखरोट खाया ना? नेक्स्ट वीक में आ जाना, नेक्स्ट हफ्ते में। कैसे
देखो चोट क्लेचर लगा रखे हैं ना, उससे खेलने को देख लो। इधर से बोलो, इधर से। मिट्टू तो क्लेचर में किसी क्यों कर रहा है? मिट्टू बोलो इधर। ये रही ये रही ये रही ये रही बाबा, ये रही। ये कहाँ पे? पीछे है ये। देख यहाँ पे। कहाँ पे मिट्टू? ये बोलो पीछे, ये रहा। बोलो मिट्टू। डांट रहा है बस। जान ये पता नहीं पीछे क्या करता है ये। अब बोलेगा, अब बोलेगा, अब बोलेगा। पैसे चाहिए वैसे खेलने को चिमटी से। बोलो बोलो दीदी, बोलो मिट्टू, बोलो मिट्टू। नहीं बोलेगा भाई, अभी मूड में नहीं है, नहीं तो बोलता है। चलो ठीक है, करवाऊंगी फिर बाद में, है ना? चलो ठीक है, ओके। 2 रुपए किलो ले लो। 2 रुपए किलो ले लो। मिट्टू ये भागने की कोशिश करता है, बहुत भागने की कोशिश करता है। देखो ये देखो कैसे उतरेगा अभी ये। अभी देखो ना, इसको पकड़ो। ये देखो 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 देखो, टूट जाए उसका। नहीं टूटेगा कुछ। शैतानी करता है। हेलो करो, हेलो हेलो। एक लड़की को पैरट करता है। किसी को 2 पैरट। मिट्टू कूद, कूद मिट्टू कूद, कूद जा, कूद जा, कूद जा, जंप, कूद जा। ओ तेरे दरवाजा बंद है। देख हमको जाग रहा है यार। ध्यान में क्या है ना जैसे मार देगा करंट से। देख कहाँ चढ़ गया। इधर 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 इधर, छोड़ छोड़ इसे, छोड़। मर जाएगा किसी दिन। प्रिया इसको यहाँ खोले ना तो इसके नीचे मत मम्मी जाना। कैसे चढ़ गया। लाइन नहीं था कोई ऐसे। वो चढ़ने की जगह है। मम्मी तुमसे कह रही है ना मम्मी। बंद कर इसको, वहां मत जाकर दिया करो, नहीं तो फ्रिज लगा फ्रिज। तुम कहोगी। देखो दोस्तों, यहाँ मैंने आग जलाई है और यहाँ मक्के का आटा है, बाजरे का आटा, ये दोनों बनाएंगे, चूल्हे पे बनाएंगे। देखिए हम हाथ से रोटी बना रहे हैं। अभी कौन सी बना रही है? मक्के की। मक्के की बना रहे हैं। मक्के की बना रही है। ये देखिए कैसे हाथ से फैलाते हैं रोटी को। जैसी भी आती है ठीक ही आती है। हम अपने आप बना के मतलब खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब किसी की जरूरत नहीं है कि कोई हमें बना के खिला सके। हाँ जी। देखिए तो देखो दोस्तों, ये हमारी एक शॉप है, वहाँ पे सेलमैन आता है और उसने हमको ये गिफ्ट किया है, ये बैग छोटा सा। मम्मी तुमको बैग कैसा लगा? अच्छा है। अच्छा है। हम जो सामान लेते हैं ना उसका है ये। हाँ 9 बज रहे हैं और मैं ये सोया मेथी आलू की सब्जी बना रही हूँ। देखो दोस्तों, हमने चूल्हा जलाया था बाजरे की मक्के की रोटी बनाने के लिए और मेरी बहन ये शकरकंजी भून के लिए आई। और ये मिट्टू को देखो, इसको देखो, इसको कैसे देख रहा है खाने के लिए। खाओगे शकरकंजी? हैं? ये खाओगे? बोलियो है। और ये देखियो, मैंने बहुत गर्म है और इसको बहुत जल्दी चाहिए। ये खाओगे? ये खाओगे? गरम है बाबू, अभी ठंडा तो होने दे। इसको हम खाना सिखाते नहीं कि कैसे खाया जाता है, ये अपने आप ही देखना किस तरह का खाता है। ये पहले ये गरम है। गरम है। हटो पीछे हो जाओ। ये खा ले। काला काला नहीं, ये खाना है। ये कैसे निकाल के खाना? हाँ ये खाना है। मिट्टू अच्छा लग रहा है? अब नहीं बोलेगा हाँ या ना, कुछ भी नहीं बोलेगा।
मीठा नहीं है? तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और हमारा मिट्ठू आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। बाय बाय।